And this way, they went on Krishna. The boatman was saying to them, do this and do that. And then he started rocking the boat so violently that it almost capsized, turned over. So then Radharani, she got scared. And she threw her arms around the boatman. And when she did that, suddenly she realized, oh, this is not just any old boatman. This is actually Krishna pretending to be an old boatman. And the boat looked very beautiful in this scene. So in one song we sing to Govardhan, the trainer can go. I cannot remember the shock of the verse by heart, but and we sing like this. So this very amazing picture. There's a very beautiful picture of it right in the back of the altar. As we sat mumbling, the altar every day, you can look up and see this scene, a reminder of this beautiful street pastor in Mansinanda. Once the altar is started, the scene will be like that. Thank you. Thank you. कृष्ण के साक्षात चरण से नहीं, उनके अंश अंश वामन देव के चरणों से निकली है। और ये मानसिक गंगा कहां से निकली है? कृष्ण के मन से। समस्त अवतारों के देवतारी कृष्ण इस दृष्टि से गंगा से भी श्रेष्ठता इस मानसी गंगा का है। ब्रज में गंगा बहने वाली उस गंगा से भी श्रेष्ठ। और कृष्ण की इसके किनारे जो वीजा हुई थी उसका उन्होंने पता है, हमने भी बहुत बताया है। शाम हो गई है, गोपियां अपने घरों में जा रही है, खड़े हैं मटुकिया जिसमें दही दूध इत्यादि है। कृष्ण नौका लेकर के खड़े हैं, मैं अभी पार कर देता हूँ। कहा ठीक है कृष्ण, चढ़ लो चढ़ लिया तो देखो हमारी नौका तो पुरानी है, शेर भी इसमें अंदर है, जैसे तैसे मैं पार कर लूंगा। जब बीच में ले गए तो काजी देखो नई नौका तुम लोगों का भार नहीं सह सकते, अपने घरों को गंगा में डिस्टर्ब करते। उन्होंने ले लिया, अब ये मेरी नौका नहीं सह रही है, तुम अपने वस्त्रों को भी ले लो। गोपियां नाराज हो गए, रोहित हो गए। तब कृष्ण ने नौका को ऐसे हिलाना आरम्भ किया जिससे कि राधा जी झपट करके कृष्ण को पकड़ लिया। कृष्ण की इच्छा पूर्ण हो गई, यही पर जब कई को गंगा मन्ना विराधा अरुण्य मध्य कृष्णो ही राधा नुभगम को इसके साक्षी गोवर्धन, इसलिए गोवर्धन की यही पर चकलेश्वर महादेव ने पाशी में सनातन गोस्वामी की भजन को किया।
¿Están usted? Very, very sweetly. Oh, Baba, you are too old now.
cannot be trying to walk around the entire Gorgon Hills at this age. Therefore, I will give you one shila, Gorgon shila, with the impression of the lotus feet of Sri Krishna in that shila and the fruit and the stick. These impressions will be there in that shila. And when you place that shila on the ground and circumambulate that shila, then you will get the same result as circumambulating the entire Govardhan Hills. And so, from that time, Sanatana Goswami circumambulated that shila. Later on, when Sanatana Goswami left this world, his body was placed in Sarani at Madame Mohan Temple by Srila Jiva Goswami. And this shila was placed in the Radha Damodar Temple where Jiva Goswami did his bhajan. During the time of the Muslim attack, that shila was transferred to the Radha Damodar Temple in Jaipur, and the Prabhu Vigraha was placed in the Radha Damodar Temple here. And anyone who circumambulates that Radha Damodar Temple four times is considered that they have circumambulated completely the Govardhan Hill. There are also some other sweet pastimes between Sanatana Goswami and the other Goswamis, like the time that Radhanath Das Goswami, who would not keep any bhajan kutir, he used to wander here and there, madly calling after Radhe, Sri Radhe, where are you? Oh Radhe, where are you? And calling like this, one day he fell in trance by the side of the Radhakum. And after falling in trance by the side of Radhakum, one tiger came, one lion came, and he was in danger. So Srimati Radharani herself came and placed a cloth over the head of Radhanath Das Goswami, and placing that cloth to give him shade and keeping the tiger from causing any harm to Radhanath Das. And Sanatana Goswami saw all of this, and he became very disturbed that why you are giving trouble to Radha Krishna Yuga by falling in trance in this way, they have to serve you. So then, becoming upset with that, he ordered that Radhanath Das Goswami from that point should keep a bhajan kutir, and then a bhajan kutir was constructed by Radhanath Das Goswami, and then he no longer came into difficulty like that. There's another story of Rupa Goswami wanting to invite
जहां पर श्री शंकर जी रहेंगे, क्योंकि शंकर जी के बगैर भगवान में कोई लीला नहीं थी, वे आज ही गुरु है। इसलिए हम लोग मथुरा में भी वहां पर चार चार गए, कामेश्वर में कामेश्वर, चकलेश्वर, गोपेश्वर, ऐसे ब्रज में बारह सुनकर सर्वत्र ब्रज मंडल को भीड़ कर घेर करके चार चार में बैठे हुए। इसलिए यहाँ के चक्रपाल भगवान का लीला में कोई आघात नहीं हो, भगवान का लीला सुष्ट रूप में हो, इसलिए शंकर जी यहाँ पर छत्रपाल रूप में। और विशेष करके ब्रज में जो शंकर है, लगता है ये शंकर जी विशेष विशेष के रसिक शंकर है, क्योंकि शंकर जी ब्रज में सर्वत्र कृष्ण का मधुर से मधुर लीला है। इसलिए यहाँ पर शंकर जी यहाँ पर रहते समय, जिस समय इंद्र ने क्रोधित होकर के ये ब्रजवासियों को ध्वंस करना चाहता है, ये कन्या छोटा सा बच्चा और हमारे इंद्र पूजा को उसने बंद कर दिया, ये ब्रज नाम का कोई स्थान पे रखूंगा नहीं, ब्रज में संपूर्ण रूप से मैं प्लास्ट कर दूंगा। उसी समय शंकर जी यहाँ पर चक्रेश्वर व चक्रेश्वर है, इसलिए इनका नाम, इसलिए शंकर जी का जो नाम है कभी कभी भ्रमित करता है, गोपेश्वर, चकलेश्वर, कामेश्वर। साधारण रूप में इसका अर्थ देखो तो लगता है रामेश्वर जिसे राम का ईश्वर है, चक्रेश्वर चक्र का जो ईश्वर भगवान उनका ईश्वर है, सारे शंकर जी का नाम जीव को जैसे भ्रमित जैसे करता है। इसलिए शंकर जी का जो तत्व तो बड़े गंभीर तत्व है, इसलिए यहाँ पर महाराज इसको दो रूप में व्याख्या किया है। एक रूप में ये चक्र का भी ये ईश्वर हो सकते हैं, कहते क्यों, कहते जब ये सदाशिव रूप में शंकर जी उसी समय ये विष्णु तत्व है, जब ये विष्णु तत्व उसी समय इनके हाथ में चक्र नहीं है, ये अर्थ रूप में महाराज ने गंभीर जी को बताया। और चक्रेश्वर इन्होंने चक्र जिनका चक्र जैसे ईश्वर, मतलब चक्र जो धारण किए भगवान विष्णु, हाँ इनके ईश्वर चक्रेश्वर है। इसी रूप में जाओ उसी समय श्री शंकर जी भगवान से प्रार्थना करो, जैसे रामेश्वर है, रामेश्वर का साधारण रूप में जो इसको अर्थ लेते हैं राम जस्य ईश्वर, ये भी अर्थ होता है राम जी के राम के ईश्वर है, ये अर्थ। लेकिन तत्वतः वो नहीं है, राम जस्य ईश्वर राम जी के ईश्वर है। फिर उसी तरह का जब इसको चक्रेश्वर रूप में लेते हैं चक्र जी के ईश्वर, मतलब चक्र हाईकोर्ट है तो भगवान विष्णु है, शंकर जी के ईश्वर कौन है, कहते शंकर जी का ईश्वर भगवान स्वयं चक्रधारी, यही अर्थ सही अर्थ है। लेकिन साधारण रूप में जब इसको अर्थ लेते ऐसा नाम क्यों होगा, कहते ये जो शंकर जी का जो तत्व है, कहते ये तत्व यहाँ पर नाम क्यों हुआ, हाँ इसलिए इनका नाम कैसे हुआ, जिस समय इंद्र ये वायु दर्शन करना चाहता था उसी समय शंकर जी भगवान से प्रार्थना किया, हे प्रभु ये ब्रजवासी ये अपना जन है, ये अपना आपको भक्त है, इसलिए आप कृपा करके ये ब्रजवासियों को कोई विपत्ति नहीं आए, आप ब्रजवासियों को रक्षा करो, इसलिए उन्होंने भगवान से प्रार्थना किया था। इसलिए शंकर जी का जो आदि तो भगवान है, कभी भगवान का प्रभु से शंकर जी भी प्रकट होते हैं, इसलिए इनका नाम श्री चक्रेश्वर महादेव नाम पड़ा, चक्रा के रक्षा की थी, हाँ चक्रा। और दूसरा शंकर जी ने अपने त्रिशूल को चक्र से जैसे घुमा करके ब्रज की रक्षा की, गोवर्धन की रक्षा की, इसलिए भी इसलिए यहाँ पर श्री सनातन गोस्वामी यहीं पर आकर के भजन करते थे सनातन गोस्वामी, क्योंकि जब यहीं पर आकर के शंकर आश्चर्य करके शंकर जी ये
कृष्णा भी जहाँ पर शंकर जी रहे उनको शंकर जी को साथ मिलकर विशेष सम्मान दे रहा है सनातन गोस्वामी का। इसलिए जब वो ताम्रवन में गए तब वे तामेश्वर महादेव वहाँ पर शंकर जी को पास पर आकर भजन किया। जब वो वृंदावन में रहे रहते थे तो वहाँ पर लेकिन रोज आते थे गोपी स्वर को दर्शन करने के लिए, वो रोज आया करते थे। जब वृद्ध हो गए शंकर जी फिर दूसरे स्वरूप लेकर के बनकर महादेव रूप में प्रकट हो गए। फिर शंकर जी जब श्री सनातन गोस्वामी जी फिर जब आए गोवर्धन में तब रहते थे कहाँ पर चक्रेश्वर महादेव के पास, क्योंकि जो शंकर जी ये वैष्णव नाम यथाशक्ति और शंकर जी अष्टकालीय जो लीला भी उन्होंने चतुर्सन को भी अष्टकालीय लीला भी बताए। इसलिए कि एक परम रसिक शंकर जी पर रसिक वैष्णव है। इसलिए भक्त लोग क्या चाहते हैं, भक्त लोग वही चाहते हैं कि सिर्फ भक्त का संग मिले। मत कथा बद्रता चिंता बोधयंते परस्पर कथयंती माम नित्यं तुष्यन्ति चरमन्ति च। भक्त लोग चाहते हैं हर समय भगवत कथा रस में ही डूबे रहे। इसलिए सनातन गोस्वामी जब यहीं पर भजन क्या करते थे, यहाँ पर लोग आकर दूध चढ़ाते हैं और तरह तरह का पूजा करते हैं, वहाँ पर गंदगी हो जाने पर मच्छर अपने आप होते हैं। सनातन गोस्वामी जो भजन करते थे मच्छर आकर काटते थे। लेकिन सनातन गोस्वामी ने कहा हे शंकर जी मैं यहाँ नहीं रह सकता हूँ, यहाँ पर मच्छर बड़े तंग करते हैं, इसलिए मैं यहाँ पर चल रहा हूँ। तब शंकर जी बोले आप चिंता मत करो, आज से यहाँ पर और मच्छर नहीं होएगा। इसलिए तभी से यहाँ पर और मच्छर नहीं होते हैं। इसलिए कहते हैं सनातन गोस्वामी ये इनका ये हमारे संप्रदाय के सनातन गोस्वामी संबंध का आचार्य है और इन्होंने श्री मदन मोहन जी को प्रकाशित किया। ये मदन मोहन जी हमारे संबंध का अधिष्ठात्री देवता श्री मदन मोहन है। इसलिए कहते जो संबंध जगत भगवत भक्ति जगत में सबसे जो अच्छी चीज सबसे जो प्रथम चीज है कहते ये संबंध है। जब तक संबंध ज्ञान नहीं हो उसको बाद में हम भजन में बढ़ नहीं सकते, उसको बाद में फिर अभिप्राय उसको बाद में फिर प्रयोजन है। इसलिए संबंध जितने गाढ़ होगा, इसलिए हमने सुना प्रभुपाद और उनके शिष्य लोग विशेष करके संबंध तत्वों को ऊपर भी ज्यादा बताया करते थे। क्यों कि जब तक संबंध हमारा परिपक्व नहीं होगा तब तक आगे हम भजन में बढ़ नहीं सकते। जिसको संबंध जितने अच्छे रूप में होगा उसको आगे भजन भी उतना अच्छा बनेगा। इसलिए सनातन गोस्वामी इनका नाम ही सनातन है। सनातन मतलब क्या है, जो सदा तक मतलब सदा प्रकाश से है। इसलिए और इनका जो विग्रह है कहते मदन मोहन है, कहते मदन मोहन जो विग्रह है कहते ये मदन ही इस सारा जगत को पागल बना कर रखा है। ये मदन का ही प्रभाव से सारे जीव इस संसार मिथ्या संसार में मिथ्या आसक्ति में बंधे हुए हैं। इसलिए जब तक ये मदन को मोहित नहीं करते मतलब जब तक ये मदन को ऊपर जब तक ये मदन की ऊपर इसको दमन नहीं करते हैं तब तक हम संसार से बाहर नहीं हो सकते। इसलिए ये मदन को कैसे हम अतिक्रमण कर सकते हैं, ये काम कैसे अतिक्रमण कर सकते हैं। अगर ये मदन को जो मोहित करने वाले जो मदन मोहन है अगर उनको साथ में अगर संबंध होगा, उनका दर्शन हो, उनका कृपा हो, उनको प्रति अगर हम आसक्ति होगा तो फिर जाकर ये मदन ही जाकर के ये दमन कर सकते हैं मदन। इसलिए ये मदन मोहन ही इनका अधिकारी देवता और इस सनातन गोस्वामी इनका जो सर्वश्रेष्ठ जो अवदान हमारे संप्रदाय के लिए ये बृहद भागवत ग्रंथ है। महाराज जी का कहना सर्वप्रथम ये सनातन गोस्वामी ने ही ये बृहद भागवत ग्रंथ उन्होंने बनाया और इसी ग्रंथों को आधार बना करके उसको बाद में जितने गोस्वामी लोग ग्रंथ बनाए इसी ग्रंथों को आधार बना करके और ये ग्रंथ हमारे संप्रदाय में समझो एक बहुत बड़ी एक धरोहर है। किसी संप्रदाय में ऐसे ग्रंथ नहीं मिलेगा क्योंकि सब लोग जानते भक्त भक्त है लेकिन भक्त में उन्होंने जो पांच तरह का विश्व दिखाया ज्ञानी भक्त शुद्ध भक्त प्रेमी भक्त प्रेम
प्रेमा पर अनुप्रेमा को किसी संप्रदाय में ये जो सूक्ष्म विवेचना किसी संप्रदाय में नहीं मतलब सब जैसे मुनि भी सी जैसे किसी के लेकिन हमारे संप्रदाय में ही सनातन गोस्वामी इसका देह और एक से दूसरे श्रेष्ठ क्यों ये चीज को मैं सूक्ष्म रूप में यदि भागवत में सब कुछ है एक वस्तु लेकिन भागवत जहाँ भागवत बड़े वैष्णव स्थानी एकांत आश्रय दे चैतन्य चरण चैतन्य भक्त निकल कर संघ कहे तो मुझे में तुम्हें सिद्धांत कर दो कृष्णदास शिवराज गोस्वामी कहते हैं अगर सिद्धांत दे गए लेकिन सिद्धांत का तरंग उसमें जो लहरी है और सिद्धांत की जो रस है अगर उसमें प्रवेश करना चाहते हो तो जब तक चैतन्य महाप्रभु का भक्तों का संघ नहीं मिलेगा तब तक सिद्धांत का तरंग नहीं समझ सकते। और लास्ट में अभी जो महाराज जी पाठ कर रहे जो रसायन है जब ये एक हमारे भागवता मृत की बृहद भागवता मृत की एक बहुत बड़ी अलगोल वस्तु है जहाँ पर गोपी प्रेम की महाप्रभु जगत जो ब्रज प्रेम और ब्रज प्रेम जो अनर्थ से चयन किया इस रस को देने के लिए आए थे जब ये रसायन की और दिव्य वस्तु है इसलिए सनातन गोस्वामी हमारे संप्रदाय एक बहुत बड़े आचार्य और इनको पाए तो बहुत चीजेंगे हम उनको पास में प्रार्थना करते हैं सनातन गोस्वामी जो वस्तु देना चाहेंगे अगर वह वस्तु का एक भोग अगर गुरु जी को कृपा से मिले तो हमारा जीवन धन्य हो जाएगा। सनातन गोस्वामी प्रतिदिन वृंदावन मदन मोहन के घेरे से चलकर 15 माइल यहाँ पर पहुंचे थे और यहाँ से परिक्रमा करते थे 14 मील की और फिर वृंदा मथुरा में जाके माँ झोपड़ी भिक्षा करके और फिर वहां से पुनः वृंदावन में पहुंच जाते थे। कितना चलते थे इसी से समझो। एक दिन उन्होंने सोचा कि यहीं पर हम चक्रेश्वर महादेव की यहाँ रख करके भजन करें। एक दो दिन रहे तो मच्छर काटने लगे तो शंकर जी से अब मैं यहाँ नहीं रहूंगा मैं चलता हूँ वृंदावन में ही रहूंगा। शंकर जी ने कहा कि आज से मच्छर नहीं लगे बस मच्छर लगने बंद हो गए। सनातन गोस्वामी इस प्रकार से परिक्रमा करते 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 बूढ़े हो गए। एक दिन दोपहर में खूब चिलचिलाती हुई धूप थी और उस धूप को सह न सके वो गिर गए मूर्छित होकर के। तो हट कृष्ण और बलदेव जी हठात उपस्थित हुए और कृष्ण ने अपने चादर को अपने ऊपर में टाल और छाया दिया और अपने सुशीतल हाथों से स्पर्श करते हैं सनातन जी से। कृष्ण ने कहा देखो तुम अवृद्ध हो गए हो मैं तुम्हें गोराज की सुवर्धन सेना देता हूँ। इस पर पंछी का चिन्ह गैया के फूल का चिन्ह यह रहेगा और मेरी लौकी का चिन्ह इस पर रहेगा। इसको तुम जहां भी रहना और चरण चिन्ह अपना पूरा देता हूं तुम जहां भी रहोगे वहीं पर इनकी 3-4 बार परिक्रमा कर देना बस इसकी परिक्रमा होगी। जब वृंदावन में गए तो रूप गोस्वामी जहां थे उन्हीं के देख रेख में राधा दामोदर मंदिर में दिया गया वही पक्की। किंतु मुसलमानों के आक्रमण से जब राधा दामोदर जी भी चले गए जयपुर में तो गोवर्धन की जो मूल शिला थी वो भी वहीं पर है वहीं पर राधा दामोदर के मंदिर में हम लोगों ने देखा है। वो ठीक गिरिराज गोवर्धन की जैसी कुछ लाल लाल आभा लिए हुए वो यहाँ पर कुछ काला है कभी प्रतिरूप विग्रह है
को भी नहीं बनाया नहीं गया, और जैसे हुआ और कैसे बनाएंगे तो पता नहीं है। कि तो प्रत्येक विग्रह मान करके इसकी भी परिक्रमा करने से, चार बार करने से गिरिराज की परिक्रमा हो जाए। इस तरह से आज आप लोग सनातन को सारी स्थिति में अब तो शाम हो गई। आज यही तक रहे, अभी कीर्तन हो जाएगा। आप लोग सभी मांची गंगा में के किनारे पर दीप दान करने का बहुत महत्व है। आप लोग सभी लोग जाएंगे वहां पर दीप दान करेंगे गिरिराज गोवर्धन के लिए मानसी गंगा के ऊपर में, और उनसे प्रार्थना करेंगे हमारे हृदय में अपना स्वरूप और पर स्वरूप कृष्ण का स्वरूप उनके परिक्रम से सहित हमारे हृदय में प्रकाशित हो, ये प्रार्थना करके आ करके और यहाँ पर मंदिर में मंदिर के ऊपर में चारों तरफ में दीपावली के प्रदान करेंगे और कैंडल मत देंगे यहाँ तो खूब दीप में तेल दे करके अथवा घी दे करके और सब पीछे रखा हुआ है सो मच मच प्रदीप और ग्रैंड आर देयर यू कैन टेक एंड गो देयर एंड ऑल्सो आफ्टर कमिंग यू शुड गिव लैंप टू ऑन द रूफ ऑफ द टेम्पल हियर देयर एंड एवरी हाउस इज ऑफ एंड दस टुमारो अन्नपूर्ण विल बिगिन इन मॉर्निंग आफ्टर कीर्तन वी विल डू गो पूजा गौ पूजा and then parikrama, then brahman, guru, vaishnava, and then we will go to worship Giriraj, Abhishek and Annakoot will be there. Go Brahman. Tomorrow is Annakoot Mahotsav. So some devotees request that they want to give a service to Gurudev. But the senior devotee, this devotee sitting on the front, they always drop there, they could not come. So they request the super come in front, let them come the new come to give donation. Hare Krishna, so whoever wants to give donation for it, Annapur Mahotsav, they can come and offer to Sri Gurudev. Today, and as we previous report, they must give some initiation. If you lack of time, you pronounce their name. Now we will announce their name. Sri Gurudev, Vrindavan, and Ajke, if you have any questions, you will have any questions. I will announce for Ahabe. Hare Krishna. Today, we will receive initiation. Sanjay Tiwari. Shyamali Bera, Shyamali Dashi, Madhumita Pal, Madhumita Dashi.